السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمده وأصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. حضرات آج اللہ کا نام لے کر ہم سورہ نساء کا آغاز کر رہے ہیں. یہ قرآن حکیم کی چوتھی سورت ہے. سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران کے بعد چوتھے نمبر پر سورہ نساء. اگر مدنی سورت کو دیکھیں گے تو تیسری مدنی سورت. سورہ بقرہ پہلی سورت ہے، سورہ آل عمران دوسری مدنی سورت، اور سورہ نساء تیسری مدنی سورت. جس طرح سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران باہم جوڑے کی شکل میں ہمارے سامنے آئے، دونوں کا آغاز الف لام میم سے ہوا، دونوں کے اختتام پر بہت ہی جامع دعائیں، اس کے برعکس آپ دیکھیے کہ ان دونوں سورتوں میں سورہ نساء، سورہ مائدہ، سورہ نساء اور سورہ مائدہ دونوں مل کر ایک جوڑا بنتی ہیں. سورہ نساء کا آغاز ہوا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، کوئی الف لام میم، کوئی حروف مقطعات نہیں، ڈائریکٹ خطاب ہے، اے لوگو اپنے رب کا تقوی اختیار کرو. سورہ مائدہ کا آغاز جو اس کے فوراً بعد ہے، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، یا ایھا الناس کہا گیا، وہاں یا ایھا الذین آمنوا کہا گیا. اس سورت میں تمام لوگوں سے خطاب ہے، اور اس سورہ مبارکہ میں کل اہل ایمان سے خطاب ہے. تو یہ کہ دونوں ہی سورتوں کے اندر کچھ چیزیں مشترک ہیں. اس سورہ مبارکہ کو اگر ہم سامنے رکھیں تو اس میں بالکل آغاز ہی میں خواتین کے حوالے سے یتیم بچیوں کے لیے احکامات ہیں، وراثت کے احکامات ہیں. گویا کہ سورہ بقرہ کے اندر جو معاملات کی لڑی تھی وہ آپ کو یہاں بھی نظر آ رہی ہے. اہل کتاب سے خطاب ہے، یہود و نصارہ سے خطاب ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ سورہ آل عمران دونوں میں موجود تھا، جہاد و قتال بھی ہے. لیکن یہاں اس سورہ مبارکہ میں ایک چیز جو بڑی نمایاں نظر آئے گی کہ مسلمانوں کے اندر ایک طبقہ جو ضعیف الایمان لوگ تھے اور جو نفاق تک پہنچ چکے تھے. دیکھیں نفاق اصل میں ایمان کی کمی ہے کہ جو ہوتے ہوتے انسان کو وہاں تک پہنچا دیتی ہے کہ انسان واقعتاً منافقت کے لیول پہ آ جاتا ہے، ایمان کی کمی. جیسا کہ اس وقت امت مسلمہ کا حال ہے، جو نشانی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں، ایک نہیں متعدد احادیث میں بیان کی ہیں، جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، امانت میں خیانت کرنا، بے حیائی کی گفتگو کرنا، فوش گوئی کرنا، گالم گلوچ کرنا، تانے دینا، لعنت ملامت کرنا، یہ نشانیاں تو آج بھی مسلمانوں میں ہیں. لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام کو علامات نفاق قرار دیا. یہ منافقت کی علامتیں. اور یہ پیدا کیوں ہوتی ہیں؟ جب انسان کے دل سے وہ ایمان کی دولت جو ہے وہ آہستہ آہستہ زائل ہونے لگتی ہے. تو منافقوں کا ذکر یہاں بہت سخت انداز میں بھی آپ کو ملے گا. اگرچہ سورہ آل عمران جو ہم نے پڑھی تھی اس میں غزوہ احد کے بیان میں منافقین کا ذکر آ گیا تھا، ان کی دنیا پرستی کا، روپے پیسے سے محبت کا، اور اس کا نتیجہ یہ کہ بزدلی ان کے اندر پیدا ہو چکی ہے، کم ہمتی پیدا ہو چکی ہے. عین میدان جنگ میں جو ہے 300 کی تعداد میں اپنے لیڈر عبداللہ ابن ابی کی سرکردگی میں واپس آ گئے. تو سورہ نساء کے اندر یہ مضامین آپ کو لڑیوں کی طرح نظر آئیں گے. یہی معاملہ سورہ مائدہ کا بھی ہے. اب آئیے کہ اس سورہ مبارکہ کا، جس کا زمانہ نزول 3 اور 4 ہجری ہے، اب ہم باقاعدہ اس کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. اس سورہ مبارکہ کی جو پہلی آیت ہے، جیسا کہ آپ نے الفاظ سن بھی لیے ہوں گے اور بہت سے حضرات کی شاید یہ یادداشت میں محفوظ بھی ہوں، کہ یہ آیہ مبارکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ نکاح کے جز کے طور پر پڑھتے تھے. ایک آیہ سورہ آل عمران کی، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته الی آخر الآیہ. ایک آیہ سورہ نساء کی، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم الی آخر الآیہ. اور دو آیات جو ہیں اس سورہ احزاب میں سے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اور اس کے بعد اس سے اگلی آیت. تو اس آیہ مبارکہ کی خصوصی اہمیت ہے، جو گویا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبہ نکاح کا عموماً جز ہوا کرتی تھی. فرمایا، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے بنی نوع انسان تقوی اختیار کرو اپنے اس رب کا جس نے تم سب کو ایک جان سے پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا، اور اسی سے اس کا زوج بنا دیا. حضرت حوا کو، یا عورت کی تخلیق جو ہے وہ پسلی سے ہوئی ہے، لہذا اس کے اندر ایک ٹیڑھ رہتی ہے، اس ٹیڑھ کے ساتھ اکوموڈیٹ کر لو، اس کو حکمت کے ساتھ اس کو جھیلو، اور پھر بہت ہی حکمت کے ساتھ اس کو مولڈ کرو. لیکن یہ کہ اگر کہیں جبر کیا، کہیں سختی کی، تو اندیشہ کے ٹوٹ نہ جائے. جیسا کہ حضور نے فرمایا، تمہاری عورتیں، تمہاری بیویاں آبگینوں کی طرح ہیں، ان کی حفاظت کرو، ان کی نفسیات جو ہے ان کو پیش نظر رکھو، ان کا خیال رکھو.
और यहाँ भी इस बात को नोट कर लीजिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था खैरुकुम खैरुकुम इला निसाइकुम, ऐ मुसलमानों तुम में बेहतरीन लोग वो हैं जो अपनी बीवियों के हक में बेहतरीन हैं, वह अना खैरु मिन, और हुजूर फरमाते हैं और मैं तुम में सबसे बेहतरीन हूँ। मालूम हुआ कि मैं अपनी बीवियों अपने अजवाज के हक में इंतहाई बेहतरीन इंसान हूँ, उनके हकूक़ की पासदारी करना कहीं उनका दिल ना टूट जाए, और फिर ये कि उनके साथ मामलात दिल लगी के भी होते हैं, उनके दिल बढ़ाने की कोशिश भी की जाती है। घर का जो एक जिसे आप कहिए यूनिट है उसके अंदर मोहब्बत और एक दूसरे के लिए हमदर्दी और इशार का जज्बा अगर मौजूद ना हो तो फिर ये मादी ताल्लुक जो है ज़्यादा देर बरकरार नहीं रहता, फिर तो छोटी छोटी बातों के ऊपर इख्तलाफात हो जाते हैं और रिश्ते टूट जाते हैं। तो यहाँ हज़रत आदम के साथ जो हज़रत हव्वा की तख्लीक हुई थी गोया कि वो वक्त जबकि पहला इंसानी जोड़ा वजूद में आया, और जिस खुतबा निकाह में ये आयत पढ़ी गई है, तो अब एक और वक्त आया है कि एक मर्द और एक औरत फिर उसी रिश्ता इज़दवाज में मुंसलिक हो रहे हैं जो पहला रिश्ता कायम हुआ था हज़रत आदम और हज़रत हव्वा के दरमियान। व खलक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्सा मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाआ, और इसी एक जोड़े से अल्लाह ताला ने जो है इन दोनों ही से बहुत कसीर तादाद में इंसान मर्द और औरतें जो है फैला दी ज़मीन पर। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसालून बिही वल अरहाम, देखिए ये आयत मुबारक उन यूनिक आयात में से है जिसमें एक आयत में दो मरतबा तकवा का हुक्म, जैसा कि सूरह हशर की आखिरी आयत या अय्युहल्लज़ीन आमनू तक़ुल्लाह वलतंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़द वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह ख़बीरुम बिमा तअमलून, वहाँ भी एक आयत में दो मरतबा तकवा का हुक्म, और यहाँ भी फरमाया गया वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसालून बिही वल अरहाम, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो वो अल्लाह के जिसका एक दूसरे से सवाल करते हो, जिसके नाम पर कोई आया कोई सवाली आया कोई ज़रूरतमंद आया अल्लाह के नाम पर आपसे कोई शय तलब की, सिर्फ अल्लाह को राज़ी करने के जज्बे के तहत अल्लाह को खुश करने के जज्बे के तहत अगर आपने सदका व खैरात किया तो अल्लाह के यहाँ मकबूल है, वरना रियाकारी के लिए ये मज़मून पहले चूँकि बयान हो चुका है, कोई अपने उस नेक अमल का चर्चा कराना मकसूद है तो वह नेकी का अमल जो है अल्लाह की निगाह में ज़ीरो है। वल अरहाम, और ये जो कराबतदार होते हैं उनके हकूक़ की पासबानी करना उनकी निगहदाश्त करना, इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, यकीन अल्लाह ताला तुम पर निगहबान है। व आतुल यतामा अम्वालहुम, और यतीमों को उनके माल दे दो। वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब, और देखो अच्छे माल को रद्दी माल से तब्दील ना करो, बड़ी अहम बात है। देखिए अरबों की ज़िंदगी जो थी वो खाना बदोशों की ज़िंदगी भी थी, कबायली ज़िंदगी थी, बाहम जो है कोई लड़ाई दंगे फसाद होते रहते थे, कतरो गारत भी था, तो कोई शख्स मर गया उसके पीछे बच्चे हैं छोटे छोटे बच्चे हैं बच्चियाँ हैं, अब ये साहिब जायदाद अगर था तो जाहिर है कि उसके बच्चे उसकी तमाम माल के वारिस हैं, लिहाजा उमूमन जो वली होता था फर्ज कीजिए जो शख्स कत्ल हुआ है उसका भाई है चचा है ताया है, अब उसकी निगाह लग जाती थी इन लोगों की जायदाद के ऊपर कि ये शख्स तो फौत हो गया अब इसकी औलाद के ऊपर जो अब जायदाद जो जा रही है, तो लिहाजा उस पर बुरी नज़र रखते थे और उसमें तब्दीली कर दिया करते थे, रद्दी माल जो है उनको दे दिया और अच्छी शय उनकी जो थी वो अपने पास ले ली, उससे रोका गया। वला ताकुलू अम्वालहुम इला अम्वालिकुम, और देखो उनके माल अपने मालों में मिलाकर न खाया करो, ये भी उस ज़माने में आम था, अगरचे इस मौजू पर वो आयत मुबारक हम पढ़ चुके हैं कि जब सहाबा किराम ने ये आयात नाजिल हुई तो इस दर्जे सख्ती कर ली कि यतीम बच्चों की जो है हांडियाँ अलग कर दी गई ताकि कहीं कोई इंटरमिक्स होने का इम्कान ही ना रहे, उससे भी रोक दिया गया, अभी उनके अंदर वो शऊर नहीं है वो जिम्मेदारी नहीं है, लिहाजा उस हद तक न जाओ, लेकिन यह कि नीयत अगर आपकी सही हो जैसे कि हमने पढ़ा वह इंतुखाल तू हूँ फ़ैख़वानुकुम फ़िद्दीन, अगर उनके माल को भी तुमने अपने माल में शामिल करके कारोबार में लगा दिया बशर्ते के बदनीयती ना हो, तो ये चीज़ भी गोया कि उसकी इजाज़त दे दी गई तो ये काम तुम कर सकते हो। वला ताकुलू अम्वालहुम इला अम्वालिकुम, और उनके माल जो है अपने मालों में शामिल ना किया करो, उनके माल मत खाया करो, इन्नहु काना हुबन कबीरा, यकीनन ये बहुत बड़ा गुनाह है। वही बात है अगर तो कहीं बदनीयती है और उनका माल शामिल कर लिया इस ख्याल से कि अपने माल में मेरा सरमाया जो है बढ़ जाएगा और मेरा कारोबार बढ़ेगा बाद में इनको जो है मैं खुद ही निमट लूँगा, ये मामला बहुत ही बेइंसाफी का है बहुत बड़े जुल्म का है। इन्नहु काना हूबन कबीरा, देखिए बिल्कुल नई इस्तिलाह हूब बहुत बड़ा गुनाह। वह इन खिफ्तुम अल्लाह तुक्सितु फिल यतामा, अगर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम यतीम लड़कियों के मामले में इंसाफ नहीं कर सकोगे, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया था उस ज़माने में जो ज़िंदगी थी उसमें आमतौर पर होता था कोई बच्चियाँ हैं किसी की वालिद का इंतकाल हो गया फौत हो गया कत्ल हो गया फ़र्ज़ कीजिए, तो अभी इस बच्ची के जो हिस्से में माल आया तो लोग ये चाहते थे उस माल की लालच में कि इसके साथ निकाह कर लें, करीबी रिश्तेदार ये चाहते थे। अब देखिए यहाँ नीयत का इल्म तो अल्लाह को है ना, अल्लाह को मालूम है कि ये अगर निकाह करना चाहता है तो सरपरस्ती नहीं करना चाहता बल्कि इसके पेश नज़र उसकी जायदाद पर कब्ज़ा करना है, तो लिहाजा उससे रोक दिया गया कि ये मामला जो है इसको ज़रा अपने इस तसव्वुर को अपने से दूर रखो,
अगर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम यतीम लड़कियों के मामले में इंसाफ नहीं कर सकोगे, गोया कि यह बहुत बड़ा इम्तिहान है, उस इम्तिहान में पूरा नहीं उतर सकोगे, फन के हूँ माँ तोबालकुम मिनन्निसाई मसना वसुला सवरूबा, तो फिर यह है कि तुम निकाह कर सकते हो जो तुम्हें पसंद हो, ये लड़कियाँ नहीं, इनके अलावा कुछ और ख़वातीन। आखिर उस माशरे के अंदर तादुद अज़वाज जो है कतन कोई ऐब नहीं था, आज तो दूसरी बीवी का नाम लेते ही इंसान के जो है जिसे आप कहिए कि उसके पसीने छूट जाते हैं कि माशरे में नकू बन जाऊँगा। अव्वल तो इस लड़के की वालदा ही अपनी दूसरी जो है बहू को कबूल नहीं करेगी, फिर ये कि जो पहली बीवी आपके निकाह में उसके भाई बंद है, उसके अज़्ज़ा वक़ारिब है, वो पूरी तरह सीना तान कर मुकाबले में आ जाएंगे, ये तमाम चीज़ें पेश नज़र रहनी चाहिए। लिहाजा यहाँ जो फरमाया गया, अगर तुम्हें अंदेशा हो इस बात का कि तुम नहीं कर सकोगे, तो दूसरी ख़वातीन को देखो, फन के हूँ माताब अलकुम मिन निसाई मसना वसुलासा वरुबा, तो तुम्हें इजाज़त है जो तुम्हें अच्छी लगे, दो दो की तादाद में, तीन तीन या चार चार की तादाद में। ये मज़मून अभी जारी है, चूँकि ब्रेक का वक्त हुआ है, लिहाजा अभी फिर दोबारा हम हाज़िर होते हैं, इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सूरह निसा की तीसरी आयत हमारे ज़ेर दस्त थी अभी वक्फे पे जाने से पहले। अगर तुम्हें अंदेशा हो इस बात का कि तुम यतीम लड़कियों के मामले में इंसाफ से काम नहीं ले सकोगे, तो फिर तुम्हें जो अच्छी लगे दूसरी ख़वातीन, दो दो की या तीन तीन या चार चार की तादाद में निकाह कर सकते हो। देखिए, इंसान का खालिक फितरत अल्लाह है, अल्लाह को मालूम है कि उसने इंसान के अंदर जो जज्बात रखे हैं तो वो कितने कवी हैं। फ्राइड साहब जो हैं, उन्हें तो इंसान के पूरे वजूद के अंदर सिर्फ एक ही जज्बा जो है वो कार फरमा नज़र आया, और वो सेक्स का जज्बा था। वो तो अपनी गुमराही में उस हद तक पहुँच गया कि वो समझता है कि माँ को अगर बेटे से मोहब्बत है ना, तो वहाँ भी दरमियान में इन बिल्ड जो है वो सेक्शुअल है, माज़ल्ला, जो हमारे यहाँ जिसका तसव्वुर नहीं किया जा सकता। लेकिन उस मगरिब मुआशरा में, मगरिब ज़दा मुआशरे के अंदर ये मिसालें आम हैं। बहन का भाई से जिनसी ताल्लुक, बाप का बेटी से जिनसी ताल्लुक, माँ का बेटे से जिनसी ताल्लुक, इंकेस्ट, एक और प्रोनंसिएशन इंसेस्ट भी कहते हैं, इंकेस्ट भी कहते हैं, इंसेस्ट भी कहते हैं। और इसके ऊपर तो बड़े मोटी मोटी जो है वो डॉक्यूमेंट्रीज बना ली गई, किताबें लिख दी गई। ये इस दर्जे आम हो चुका है कि जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला को मालूम है कि इंसान के अंदर कौन सा जज्बा कितना कवी है, लिहाजा उसने अगर किसी इंसान के अंदर तलब ज़्यादा की है, तो बजाय इसके कि वो एक बीवी के होते हुए किसी जिना का इर्तिकाब करे, कहीं बेहतर है कि वो दूसरी बीवी कर ले, उससे आगे बढ़े, तीन कर सकता है, चार कर सकता है। फन के हूँ माताब अलकुम मिन निसाई मसना व सुलासा व रुबा, फ़ैन खिस्तुम अल्लाह तादिलु, फिर तुम्हें अंदेशा हो कि तुम आदिल से काम नहीं ले सकोगे, फवाहिदतन, अगर वसाइल बड़े महदूद हैं, या ये कि मालूम है कि मैंने अगर दूसरी बीवी की तो मेरे अपने सगे भाई मेरे खिलाफ हो जाएंगे, मेरी बीवी के जो भाई हैं वो मेरे दरपे हो जाएंगे, मेरे लिए ज़िंदगी जो है वो मुश्किल हो जाएगी, इस किस्म के अंदेशे भी हो सकते हैं। और फिर ये अंदेशा भी हो सकता है कि मेरे वसाइल बहुत कम है, मैं तो अदलो इंसाफ नहीं कर सकूँगा, या मुमकिन है कि मेरा दिल किसी एक की तरफ, ये नई बीवी नौ ब्याहता जो है उसकी तरफ इतना रागिब हो जाए कि दूसरी बीवी जो है मुअल्लिका बन जाए। अगर कहीं इस बात का अंदेशा है, तो फिर उस सूरत में फवाहिदतन, तो अल्लाह ताला की तरफ से भी गोया के रहनुमा ये है, फिर एक ही पर इक्तफा करो, बड़ी नेचुरल बात है। अउमा मलकत अईमानुकुम, या उस ज़माने में बादियों और लौंडियों का तसव्वुर था, जो तुम्हारी मिलकर यमीन हो। ये नहीं होगा कि बादी और लौंडी जो आप बाजार गए और जिस तरह भेड़ बकरी खरीद के लाते हैं, उसी तरह किसी को खरीद कर ला के अपने घर में डाल दिया, ये नहीं। जंग के नतीजे में जो हाथ आती थी खवातीन, जिनके मर्द काम आ जाते थे, कहीं हमला किया गया किसी इलाके के ऊपर, किसी बस्ती पर कब्जा कर लिया, वहाँ के तमाम मर्द हलाक हो गए, अब खवातीन हैं। एक शक्ल तो यह कि उनको भी हलाक कर दो, मार दो, दूसरी शक्ल ये है कि उनको बांदी के तौर पर अपने घर में रख लो, ताकि उनकी इज्जत और इस्मत और आबरू की भी हिफाजत हो सके। ऐसा नहीं हो सकता कि एक बांदी के साथ कई कई मर्दों का ताल्लुक पैदा हो जाए। उस बांदी के साथ ताल्लुक अगर पैदा कर सकता है सेक्सुअल, तो वो सिर्फ उसका मालिक कर सकता है और कोई नहीं। वह इन खिस्तुम अल्लाह तादिलु फवाहिदतन औ मा मलकत अईमानुकुम ज़ालिका अदना अल्लाह तऊलु, ये कहीं बेहतर है इसके, ज़्यादा करीब है इस बात के अल्लाह तऊलु, कि कहीं तुम किसी के साथ ज्यादती ना करो, कहीं एक ही तरफ मायल ना हो जाओ। इस बात को भी नोट कर लीजिए कि जहाँ तक मामला है मादी ज़रूरतों का, खाना पीना है, कपड़ा लत्ता है, सुकना है, रिहाइश है, अगर दोनों बीवियों के बच्चे हैं तो उनकी तालीम का यकसा बंदोबस्त है, ये तमाम चीज़ें अपने जहन में रखनी चाहिए। वैसे तो इंसान के दिल के अंदर लड्डू तो फूटते हैं दूसरी शादी के तसव्वुर से ही, लेकिन ये कि पहले ही से अगर उसे मालूम है कि उसके नताइज क्या निकलेंगे और किस तरह जो है उसकी महदूद आमदनी उसके अंदर आया गुजर बसर हो भी सकेगा, तो फिर शायद आदमी इस भारी पत्थर को चूम के वह दोबारा वहीं रखते। तो इस बात को नोट कर लीजिए कि जहाँ तक मादी चीज़ें हैं उनमें अदल व इंसाफ का होना लाजिम है,
अगर कोई शख्स उस मामले के अंदर बेइंसाफी करता है, हुकूमत वक्त जो है उसे अदालत में बुला लेगी कि एक बीवी तुम्हारी है, दूसरी बीवी वो है, उसके बच्चे आला तालीम इदारे में पढ़ते हैं, उसके बच्चे तुमने जो है डाल दिए टाट स्कूलों में, यह अदल इंसाफ के मुनाफी है। इसी तरह फलां को जो है तुम इतना देते हो घर खर्चे के लिए, फलां को जो है सिर्फ इतने के ऊपर इत्तेफाक कर रहे हो। ये मादी चीज़ों में अदल इंसाफ जबरन लिया जाएगा, लेकिन जहाँ तक मामला है इंसान के कल्बी मेलान का, कल्बी रुझान का, तो उसके ऊपर तो इंसान का अपना कंट्रोल भी नहीं है, तो उसके बारे में मुमकिन है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का आप मुताला कीजिए तो बयक वक्त आपकी निकाह में नौनों अजवाज मुतहरात रही हैं, लेकिन जहाँ तक मामला था सामान्य खुर्दनोश है, खाना पीना है, कपड़ा लत्ता, ये तमाम चीज़ में मुकम्मल इंसाफ। लेकिन कल्बी रुझान हुजूर का अगर किसी की तरफ ज़्यादा है तो जाहिर है आप कोई दूसरा उसके अंदर दखल अंदाजी नहीं कर सकता। जैसा कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ तमाम रिवायात हमारे सामने, फिर हज़रत खदीजा के साथ जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कल्बी ताल्लुक़ था, यहाँ भी उन लोगों को जो है ज़रा अपना जहन साफ कर लेना चाहिए। हज़रत खदीजा से जब हुजूर का निकाह हुआ है तो आपके इल्म में है कि हज़रत खदीजा की उम्र 40 बरस थी, और किसी खातून या औरत के लिए यह उम्र जो है वो ढलवान की उम्र होती है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 25 बरस। और उसके बाद कितना अरसा आपने सिर्फ एक ज़ौजा मुहतरमा के साथ गुजारा। आगाज़ वही हुजूर की जो 40 बरस की हुई, तो 25 से 40 तक 15 बरस ये, और उसके बाद सन 10 में गालिबन हज़रत खदीजा का इंतकाल हुआ। तो गोया के अपनी जवानी के जो शबाब के दिन थे, जो क्लाइमेक्स था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, तकरीबन 22-23 बरस सिर्फ एक ज़ौजा पर इक्तफा किया, जो हज़रत खदीजा। उसके बाद बहुत सी हिकमतें जो हैं वो पेश नज़र रही हैं। आपने जो निकाह किए तो अक्सर व बेशतर बेवाओं से किए, लिहाजा मुस्तशरिकीन जो बहुत बड़ी जो है इतराज़ात की तोपें दागते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, उन्हें शर्म आनी चाहिए ये बात कहते हुए कि अपने ऊपर कयास कर लें। जो दौर होता है असल क्लाइमेक्स उरूज का, जवानी का दौर, वो तो आपने अपने से 15 बरस जायद उम्र की खातून के साथ बसर किए। तो कल्बी रुझान और मेलान का जहाँ तक मामला है, उसके अंदर बहरहाल ऊंच नीच हो सकती है, कोई अदम तवाज़ुन हो सकता है, लेकिन जहाँ तक मादी चीज़ें हैं उसमें कहीं कोई कम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, बिल्कुल मुसावात। वात निसा सदुकात हिन्न निहला, इसी तरह औरतों को जो है उनके सदुकात, सदुकात का लफ्ज़ जिसकी मुराद क्या है, मेहर, निहला, बहुत ही खुश दिली के साथ, ये ना हो कि बहुत मारे बांधे को मेहर दिया जा रहा हो और फिर ये कि उसको प्रेशराइज किया जा रहा हो कि वो मेहर माफ़ कर दे। निकाह करते हुए तो चूंकि नाक का सवाल था, लिहाजा मेहर की रकम बांध दी 10 लाख रुपये, 5 लाख रुपये। अब जब देने का वक्त आया, कोई मामला ऐसा हो गया कि खानगी तनाज़ा हुआ, अब तलाक, अब जो है लाले पड़ गए कि इतने पैसे मैं कैसे दूँ। लिहाजा इसमें भी इंसान को जो है अक़ल के नाखून लेने चाहिए। फ़ैन तिबन लकुम अनशई मिनहु नफ्सन फ़कुलू वरियम मरीआ, और अगर तुम्हारी वो ख़वातीन जो हैं वो छोड़ दें तुम्हारे लिए पूरी आज़ाद मर्जी के साथ अपने मेहर या उसमें से कुछ, फ़कुलू हनीयम मरिया, तो उसको खाओ तुम रचता पछता। उसको गोया कि खुश दिली के साथ अगर कोई खातून जो है अपने मेहर का निस जो है माफ़ कर देती है, या फर्ज़ कीजिए पूरा मेहर माफ़ कर दी, कहीं कोई प्रेशराइज ना किया जाए, तो ऐसा नहीं है कि फिर हराम काम हो गया, नहीं, बल्कि ये कि फिर इसको अगर खुश दिली के साथ कर लिए फिर कोई मामला नहीं। वला तो सुफहा अमवालकुम, और देखो नासमझ जो होते हैं उन्हें उनका माल न दिया करो। अमवालकुम से मुराद ये है, तुम्हारा भाई था ना जिसका इंतकाल हुआ, उसके बच्चे हैं, यतीम हैं, अभी वो नासमझ हैं, अक्ल की उम्र को नहीं पहुँचे, तो गोया कि वो माल जो है वो जो तुम्हारा भाई था वो तुम्हारा अपना ही माल है, बई माना कि तुम्हारा आपस का मामला है। लिहाजा ऐसा ना हो कि उन ज़ईफ़ों के हवाले कर दो, उनको बिल्कुल अलग कर दो, अछूत बना दो। अल्लती जअलल्लाहु लकुम क़ियामन, वो कि जिनका तुम्हें अल्लाह ताला ने मईशत ज़िंदगी को कायम रखने वाला बनाया, वो भी डिपेंडेंट्स हैं, वो भी ज़ईफ़ हैं, छोटे हैं। ज़ईफ़ हमारे यहाँ आता है अधेड़ उम्र के लिए, बूढ़े के लिए, लेकिन ज़ईफ़ कहते हैं नातवां और कमज़ोर को, तो बच्चे के लिए भी उसका इतलाक़ होगा। वर्ज़ुकुम फ़ीहा, और फिर यह कि उन मालों में से उनको खिलाओ, उन्हीं का माल है, वह है कि उन्हें अपने माल के साथ शामिल कर सकते हो, तिजारत में भी लगा सकते हो, लेकिन ये कि उनके हुकूक अदा करो, हिसाबात रखो पूरे पूरे, जिसे कहते हैं ब्लैक एंड वाइट के अंदर डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए पूरी, हिसाब जो है तुम्हें मालूम हो। और फिर अगर उनका माल भी शामिल किया है और यहाँ कहीं तुम्हें मुनाफा हुआ, तो उनके माल का हिस्सा जो है मुनाफे का वो उनके माल में शामिल करो। वर्ज़ुकू हम फिया, फिर उनको खिलाओ पिलाओ, वक्सू हम, और उनके लिए कपड़े लत्ते का बंदोबस्त भी करो, पहनावे का बंदोबस्त। वक़ूलू लहुम क़ौलन मारूफा, और उनके साथ बहुत ही भले तरीके से बात किया करो। ये नहीं है कि गोया के एहसान धर रहे हों और भौंस जमाई जा रही हो और बार बार उन्हें जो है डांटा डपटा जा रहा है उन बच्चों को कि हम जो है तंग आ चुके हैं तुम्हारी वजह से, हालांकि उन्हीं का माल है जिसको तुमने अपने साथ शामिल भी कर लिया, उन्हीं के जो है माल उन पर भी खर्च कर रहे हो, ये मामला नहीं होना चाहिए। वब्तलुल यतामा हत्ता इज़ा बलगुन निकाह, और देखो आजमा लिया करो यतीमों को यहाँ तक के
वो अपनी निकाह की उम्र को पहुंच जाए। वो है कि खूब अच्छी तरह परख लो, जान लो कि वाकईतन इनके अंदर शऊर पैदा हो गया, वाकईतन इनके अंदर अब इतनी जिम्मेदारी, उसके लिए बेहतरीन लफ्ज़ क्या, एहसास जिम्मेदारी पैदा हो चुकी है कि माल अगर इनको दिया जाए तो उसके अंदर को जो है कोई मामला जो है ज़ाया नहीं करेंगे, और कुछ ना कुछ शऊर पैदा हो चुका है। इज़ा बलग़ निकाह, जब वो निकाह की उम्र को पहुँच जाएँ, गोया कि समझ हो जाए, बालिग हो जाए, फ़ैन आनस्तुम मिन्हु रुश्दुन फ़दफ़ऊ इलैहिम अमवालहुम, और फिर जब तुम खूब अच्छी तरह देख लो कि ये समझदार हो चुके हैं, रशीद समझदार हो चुके हैं, फ़दफ़ऊ इलैहिम अमवालहुम, तो उनके माल उनके हवाले कर दो। वला ताकुलूहा इसराफ़ा व बिदरारन अन यकबरू, और देखो उस माल को इस खदशे से कि ये कहीं बड़े ना हो जाएं, बड़े तो हो ही रहे हैं, लेकिन उस बड़े होने की उम्र से पहले पहले इसको हमें किसी तरह ख़त्म करना है। यहाँ भी असल शय क्या है, नीयत। अगर नीयत में कहीं फतूर शामिल हो गया और अपने यतीम भतीजे या भतीजा थी जो उनको माल विरासत मिला था, उसको जल्दी जल्दी कंज्यूम कर रहे हो, उसे जो है घर की ज़रूरतें पूरी कर रहे हो, फ़र्ज़ कीजिए कोई कमरा बनाना था वो भी उसी में पैसे लगा दिए, ताकि ये कि जब तक ये शऊर की उम्र तक पहुँचे उस वक्त तक हम ज़्यादा से ज़्यादा उसमें से कंज्यूम कर लें, ये मामला फिर हो गया बदनीयती का, बहुत बुरी बात है। वला ताकुलूहा, मना कर दिया गया, वला ताकुलूहा इसराफ़ व बिदारा, और जल्दी जल्दी और इसराफ़ की नीयत से जो है उसको ख़त्म न करो। अय